उंगलियां फोड़ने पर एक क्रैकिंग साउंड आता है और एक बार फोड़ने पर कम से कम 15 मिनट बाद ही ये क्रैकिंग साउंड दोबारा आता है। पर ऐसा क्यों? देखिए, हमारे फिंगर में जो जॉइंट्स होते हैं ना, उनके अंदर होता है एक स्पेशल जेल जैसा लिक्विड, जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये फ्लूइड जॉइंट्स के बीच लुब्रिकेंट का काम करता है ताकि फिंगर स्मूथली मूव कर सकें। लेकिन जब फिंगर्स में मूवमेंट होती है तो जॉइंट का स्पेस थोड़ा एक्सपैंड हो जाता है और इस एक्सपेंशन की वजह से प्रेशर रिड्यूस हो जाता है। अब साइनोवियल फ्लूइड के अंदर होती है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसेस, और प्रेशर रिड्यूस होते ही ये गैस बबल बना देती है और जब हम उंगलियां फोड़ते हैं तो ये बबल कोलैप्स हो जाते हैं और हमें पॉपिंग साउंड सुनाई देता है। इस बबल को दोबारा बनने में कम से कम 15 से 20 मिनट का टाइम लगता है और इसीलिए जब आप तुरंत दोबारा उंगलियां फोड़ते हैं तो पॉपिंग साउंड नहीं आता है। दोस्तों, अगली वीडियो में आप कौन से इंटरेस्टिंग बॉडी मैकेनिज्म के बारे में जानना चाहेंगे? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।